आज हमने एक न्यू कबूतर पकड़ लिया। सो है गाइस, पिजन लॉफ्ट खोल कर अपने सारे कबूतर को बाहर निकाल देता हूँ। निकलते शर्ती मेरे 2 कबूतर तो उड़ ही जाते हैं। देखते देखते हमारे ये कबूतर बहुत ही ऊपर चले जाते हैं। फिर मैं अपने कबूतरों को दाना दे देता हूँ। कल सेटअप पे बहुत ज्यादा पानी आने की वजह से हमारे इस कबूतरी के अंडे भी खराब हो गए हैं। कुछ देर बाद हमारे पास ये कबूतर आके दीवार पर बैठ जाता है। इसको देखकर हमारे सेटअप पे बहुत ज्यादा जंगली कबूतर आ जाते हैं। फिर मैं इस कबूतर को दाने की लालच देता हूँ, लेकिन फिर भी ये नीचे नहीं आता। फिर ये बहुत ज्यादा जंगली कबूतरों को देख के सेटअप के अंदर आ जाता है और अब हमारे ये दोनों बच्चे माशाल्लाह से बहुत बड़े हो गए हैं। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को अच्छी लगी होगी। मैंने एक यूट्यूब पे न्यू वीडियो अपलोड कर दी, नीचे मैं लिंक देता हूँ, आप लोग इसको क्लिक करके जाकर देखें।